अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे टाइपिंग टेस्ट के हवाले से। कोई भी आपका पब्लिक सर्विस का इम्तिहान हो, कोई भी टेस्ट हो, एनटीएस हो, किसी भी जॉब के लिए, तो टाइपिंग टेस्ट की रिक्वायरमेंट्स क्या होती है। वो कहता है टाइपिंग टेस्ट की रिक्वायरमेंट फॉर एनी टेस्ट, कोई भी टेस्ट हो, उसमें क्राइटेरिया ये होता है कि आपको जो टाइपिंग कराते हैं वो उसमें इंग्लिश टाइपिंग 40 वर्ड्स पर मिनट्स, यानी आपने 1 मिनट के अंदर 40 वर्ड्स लिखने होते हैं। 1 मिनट के अंदर आपने एमएस वर्ड पर या किसी भी सॉफ्टवेयर पर आपने 40 वर्ड्स लिखने होते हैं। ये इंग्लिश का क्राइटेरिया होता है। और उर्दू टाइपिंग का क्राइटेरिया ये होता है कि आपने 1 मिनट में 25 वर्ड्स लिखने होते हैं। वो जो भी सॉफ्टवेयर वो एग्ज़ाम वाले आपको देंगे उस पर लिखने होते हैं। एमएस वर्ड हो सकता है, वो टाइपिंग मास्टर हो सकता है, जो भी होगा आपने, ये क्राइटेरिया है कि 40 वर्ड्स पर मिनट्स और वो इंग्लिश के, और 25 वर्ड्स पर मिनट उर्दू के। इसी तरह आपको मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहेंगी, तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।